क्या आपने कभी सोचा है शहद कैसे बनता है? शहद मधुमक्खियां बनाती है जो फूलों से रस इकट्ठा करती हैं। इस रस को मधुमक्खियां अपने पेट में स्टोर करती हैं, फिर छत्ते में आकर इसे दूसरी मधुमक्खियों को देती है। धीरे धीरे यह रस गाढ़ा होकर शहद बन जाता है। मधुमक्खियां अपने पंखों से हवा करके इसे सुखाती हैं और आखिर में छत्ते में शहद स्टोर कर दिया जाता है। ऐसी ही मज़ेदार जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें। अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए कमेंट करें।